हेलो दोस्तों, नमस्ते। तो क्या आपको भी ऐसे ब्रीडिंग पेयर चाहिए और आप भी बजीज के हेल्थी चिक्स देखना चाहते हैं? चलो हम अपना ब्रीडिंग रिजल्ट देखते हैं। बहुत ही प्यारे हैं, चारों एक साइड के अलग अलग कलर के अंदर निकले हुए हैं। इसमें भी 3 से 4 बच्चे हैं। बच्चों की बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो रही है। इसमें फीमेल अपने बच्चों को फीड करा रही है। इस मछली में 3 से 4 बच्चे हैं। ये कुछ छोटे छोटे चिक्स हैं जो नए मटकियों से निकले हुए हैं। आप भी चाहते हो ऐसी तरह की ब्रीडिंग अपने बर्ड्स केज के अंदर या बर्ड्स सेटअप के अंदर, तो साई पेट शॉप को फॉलो करें।